के? ये लंबार एरिया को रिलीज करें, कमर के एरिया में जो लगा दबे थे उसको रिलीज करें। हाँ। औंधा बैठे उधर भी, हाथ अच्छा पकड़ो उधर भी। हाँ, टोटे हड्डियाँ। विलायत भाई के पैरा ऊपर नीचे थे, बराबर हो गया इनके अलाइनमेंट। पैरा जो है ऊपर नीचे थे विलायत के, वो जो है बराबर हो गया, अलाइनमेंट जो है परफेक्ट हो गया इसका। ये वो धीरे छोड़ दो, छोड़ दो। हाँ उन्होंने मेरे पैरों पर भी ऊपर नीचे भी थे थोड़ा, तो भाई बोल के सही कर लिए। और बैक पेन में भी वो दर्द था अपने, जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह इनके पास आने के बाद बहुत सुकून मिला अपने को, बहुत राहत मिली, एकदम रिलैक्स फील हो रहा। आप लोग भी आइए, देख डॉक्टर अनवर साहब के पास।